अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो आइए, पंखे की आवाज़ थी, पंखे का शोर बहुत था, तो इसको आज मैंने खोला है। ठीक है, तो अभी इसमें से जो बैरिंग है ना, वो बैरिंग हमने निकालने हैं। तो बैरिंग निकाल के फिर हम लोग नए बैरिंग डालेंगे इसके अंदर। ठीक है, चलिए मैं ज़रा बैरिंग निकालता हूँ। ठीक है, वीडियो थोड़ी स्किप कर देता हूँ ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। ये देखिए जी, मैंने बैरिंग निकाल दी है। ठीक है, अब इसके अंदर जो एक बैरिंग है वो निकालना है। ये एक बैरिंग ऊपर से इसको किसी चीज़ से चोड़ मारेंगे तो वो निकल आएगा। चलिए ठीक है, इसको मैं निकालता हूँ और इसको फिर हम लोग नया बैरिंग परचेज़ करके लाते हैं, वो डालते हैं, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। चलें जी ठीक है, मैंने ये नया बैरिंग डाल के इसको फिट कर दिया है। ठीक है, इसको पूरा ओके हो गया है ये। ठीक है, ना कोई आवाज़ है ना कोई बैरिंग की शोर है। अब हम ये इसको इसके अंदर फिट करेंगे, उसके बाद फिर कनेक्शन करेंगे। ठीक है, तो चलें जी, ये मैंने फ़िट कर लिया है, उसके बाद कनेक्शन भी मैंने कर दिए हैं। सही है, तो ये हमारा पंखा मतलब इंशाल्लाह भी रेडी हो जाएगा। ठीक है, ये इसका कवर लगा देते हैं। इसका कवर लगाने के बाद फिर हमने इसको चला के देखा है। ये देखें माशाल्लाह हमारा पंखा हो गया रेडी। ठीक है, बाकी ये है कि मैं कोई कारीगर नहीं हूँ या मैकेनिकल नहीं हूँ। ठीक है, जो भी है जितना भी है वो फिर मैं ख़ुद ही अपने उससे दिमाग से कर लेता हूँ। मुझे मतलब मैं यहाँ किसी के पास सीखा नहीं हूँ। मैं यूट्यूब से वीडियो देखता हूँ और सीखता हूँ और काम कर लेता हूँ। मैंने काफ़ी काम किए। अच्छा, अल्लाह हाफ़िज़।